So I said, you can do business in many ways. First is sole proprietorship. Sole proprietorship means the business in which there is single owner. When there is a single owner, he is responsible to contribute the capital. Jo bhi paisa invest karna hai, he has to invest that, right? He has to bear all the risk and he will enjoy all the profits. Such business is called as sole proprietorship and the owner is called as sole proprietor. Kya bola? Dhyan dena. Sole proprietorship matlab single owner. Sole means single. Proprietorship matlab owner. Single owner business ko bola jata hai sole proprietorship. Ek hi owner rahega, wahi invest karega, capital dalega, wahi sab profits enjoy karega, wahi sab risk lega. But there is a limitation. इसलिए हम आते हैं पार्टनरशिप के लिए. होता क्या है पार्टनरशिप में, व्हेन टू और मोर पर्संस कम्स टुगेदर एंड डू द बिजनेस, दैट बिजनेस इज कॉल्ड एज पार्टनरशिप बिजनेस. मिनिमम टू पर्संस नीड टू कम टुगेदर एंड मैक्सिमम 50% नीड्स टू कम टुगेदर. सो ऑब्वियसली द कैपिटल रेज बाय द पार्टनरशिप, द अमाउंट रेज बाय द पार्टनरशिप एज अ कैपिटल, ओनर ने जो पैसा डाला होगा, will be more than the sole proprietorship, because cap there are 50%, maximum 50% who can contribute the capital. Maximum 50 owners ho sakte. And as you have more funds, you have more resources, you can expand your business easily. Samajh mein aa raha hai? So if you have to expand the business, one good option is start the business in the partnership, ya convert partnership into कन्वर्ट सोल प्रिपरेशन टू पार्टनरशिप. आप बिजनेस कर रहे हो, ये बहुत जगह पे हो रहा है. लाइक सीनियर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, उनकी सोल प्रिपरेशनशिप थी, इंडिविजुअल प्रैक्टिस थी. ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम प्रैक्टिस अच्छे से ग्रो हो गई. नाउ दे आर नॉट दैट मच अपडेटेड, बिकॉज एवरी ईयर नए टैक्सेस आते हैं, नए चेंजेस आते हैं, अमेंडमेंट्स आते हैं, एंड जो नए सीएस पास हो रहे हैं, दे आर मोर अवेयर अबाउट द टेक्नोलॉजी एंड द रिसेंट चेंजेस. सो व्हाट दे डू, जो सोल प्रिपरेशनशिप में प्रैक्टिस कर रहा है चार्टर्ड अकाउंटेंट, वो किसी नए सीए को उसका पार्टनर बोल के लेता है. तो उसकी सोल प्रिपरेशनशिप फिर पार्टनरशिप में कन्वर्ट हो जाएगी. वो उसको बोलेगा ब्रिंग सम कैपिटल, ब्रिंग लाइक यू विल बी द ओनर, हम दोनों साथ में आके पार्टनर प्रैक्टिस करेंगे और दोनों जो प्रॉफिट कमाएंगे एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे. ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, इस सीनियर चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास एक्सपीरियंस है, नॉलेज है, और ये नए जो यंग चार्टर्ड अकाउंटेंट है, he has the different advantages, like he knows the technology, he knows the recent changes. ये दोनों साथ में आके अच्छे अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं. So always remember, when you come together, you can do business in a better way. So minimum 2 persons need to come to form a partnership, or maximum 50. This maximum limit is given by Companies Act. आगे, there is an exception. ये जो number है ना, maximum number को exception है. Professionals governed by special act, like CAs, company secretaries, or CMAs, can form partnerships without maximum limit, without maximum number of partners. Or can form partnership with no limit on number of partners. क्या बोल रहा हूं ध्यान देना, 50 से ज्यादा सीएस साथ में आके पार्टनरशिप कर सकते हैं. 50 लिमिट है, 50% ओनर्स कैन कम टुगेदर, पार्टनर्स कैन कम टुगेदर एंड दे कैन डू द पार्टनरशिप बिजनेस. हाउएवर, सीए, सीएस एंड सीडब्ल्यूएस कैन फॉर्म द पार्टनरशिप
इवन इफ द नंबर ऑफ पार्टनर्स इज मोर देन 50। इंडिया के सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स साथ में आके एक पार्टनरशिप करे तो भी वो पार्टनरशिप वैलिड है, इट इज गिवन बाय द एक्ट। सो सपोज 51 पर्संस कम टुगेदर, दे आर नॉट प्रोफेशनल्स, दे आर नॉट डूइंग चार्टर्ड अकाउंटेंसी बिजनेस, चार्टर्ड अकाउंटेंसी प्रैक्टिस, दे आर नॉट कंपनी सेक्रेटरीज, दे आर नॉट कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, ठीक है। एंड एग्जाम्पल कोई ट्रेडर्स है, ट्रेडर है, and all 51 traders come together, 60 traders come together, 80 traders come together, and what trading ka business kar rahe under partnership, no, it's not valid, law does not permit it, it is a illegal partnership, it is illegal partnership, usko illegal partnership bola jayega, theek hai। but agar 50 se zyada ca sath mein aake ca ki practice karte hai, still it is a legal partnership because it is an exception given in the law, ठीक है। सो हम जनरली बोलते हैं कि मिनिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स इज 2, मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स इज 50, मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स इज 50। हाउएवर एक्सेप्शन टू सीए, सीएस एंड सीडब्ल्यूएस, ठीक है। देन यहां पे लिख लेना सोल प्रोप्राइटर will only contribute capital in business, वही पैसा लगाएगा अकेला। यहां पे all partners will contribute, will contribute capital in partnership business, everyone will contribute, usse hoga kya, overall capital will increase, overall paisa business mein zyada aayega, and at the same time aapke paas resources bhi increase ho jayenge, wo akela sab manage kar raha hai, ab more than 2 persons, minimum 2 250 लोग साथ में आके बिजनेस करेंगे तो शेयरिंग ऑफ वर्क भी होगा, काम डिवाइड होगा सब में, उसके बेनिफिट मिलेंगे आपको। देन ऑल प्रॉफिट्स एंड लॉसेस बिलोंग्स टू सोल प्रोप्राइटर, और यहां पे ऑल प्रॉफिट्स एंड लॉसेस आर शेयर्ड बिटवीन द पार्टनर्स, मतलब रिवॉर्ड्स एंड रिस्क सब शेयर हो जाएगा। In agreed ratio, agreed profit sharing ratio, suppose Jetha, Nattu Kaka and Baga, they start a new shop in partnership and their profit sharing ratio is 1:1:1, means they are equal partners. Suppose they earn profit of 9 lakhs, so 9 lakhs tino mein equally batega, Jetha ko 3 lakh, Nattuka ko 3 lakh and Baga ko 3 lakh, but the ratio is like this, 4:3:2, 4:3, ये उनकी मर्जी हो गया, ये वो लोग, हम नहीं डिसाइड करेंगे, वो लोग डिसाइड करेंगे जो पार्टनरशिप में आ रहे हैं। देयर आर 3 पार्टनर्स, ठीक है। इन दैट केस सेम 9 लाख विल बी डिवाइडेड लाइक 4 लाख
3 लाख एंड 2 लाख. सो कैसे डिवाइड होगा? 4:3:2. इट्स देयर चॉइस. ऐसे कुछ नहीं कि ये वो इट्स हमने गवर्न करेंगे, कोई वो उनकी मर्जी है. हाँ यस प्लीज. इफ यू रेज द हैंड देन अनम्यूट यूर सेल्फ, ठीक है, और टाइप द क्वेश्चन. अच्छा लिखो, जॉइंट फैमिली बिजनेस इज कॉल्ड एज HUF, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली. हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली HUF, ठीक है, ठीक है. हिंदू सक्सेशन एक्ट है, हिंदू सक्सेशन एक्ट, उसके हिसाब से इसमें HUF में ये भी आते हैं, जैन फैमिली भी, सिख फैमिली, सब इसमें इंक्लूड किया जाता है, एक्सेप्ट मुस्लिम फैमिली. एक दो है उसमें एग्जैक्टली आपको लॉ में जाके देखना पड़ेगा. सो उसको HUF बोलते हैं. कल्याण ज्वेलर्स एग्जांपल, या मैं अगर आपको रंका ज्वेलर्स वगैरह देता हूँ ना, या चित्तय वगैरह, दे आर जनरली HUF. आपको एग्जैक्ट देखना पड़ेगा, एग्जैक्ट देखना पड़ेगा. मैं इसे ये नहीं बोल सकते यही HUF है बोल के, ठीक है. अगर गूगल पे मिलता है फेमस HUF इन इंडिया, ऐसे हमें ऐसे देख के नहीं पता चलता वो HUF है या पार्टनरशिप है या कंपनी है, ठीक है. टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड, महिंद्रा एंड महिंद्रा, वो एक्चुअली HUF थे, बाद में उन्होंने कंपनीज में कन्वर्ट किया, ठीक है. बहुत लोग HUF हमेशा के लिए नहीं रखते, ऐसा मिलना मुश्किल है. फिर हमें एग्जैक्ट हमें पता नहीं होता ना वो बिजनेस, हम उनको जाके पूछ भी नहीं सकते आपके HUF का पार्टनरशिप है, ठीक है. आई डोंट नो. ऐसे एग्जैक्ट हमें ये बिजनेस पार्टनरशिप है. हाँ अगर पैन कार्ड है तो मैं बोल सकता हूँ, पैन कार्ड में वो एक लेटर होता है, फोर्थ लेटर होता है जिससे हम पता कर सकते हैं, ठीक है. देन कंपनीज, उसमें कंपनीज ए फॉर्म, आपने सुना होगा रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, टाटा मोटर्स लिमिटेड, बराबर ना. दीज आर द कंपनीज, बजाज ऑटो लिमिटेड, मारुति उद्योग लिमिटेड, MUL, क्या आपने नाम सुने? एवरीवन हैज हर्ड. दीज आर कंपनीज. एंड जो शेयर मार्केट पे जो कंपनीज होते हैं ना, जो शेयर मार्केट सुना होगा, दोज आर द कंपनीज. दे आर नॉट सोल प्रोप्राइटरशिप एंड पार्टनरशिप, लिख लेना. एक्चुअली इनमें अलग अलग टाइप्स है, मैं कंपनी का नीचे लिखता हूँ, ठीक है. यहाँ पे लिखता हूँ कंपनीज. मैं आपको समझाता हूँ एक्चुअली कंपनीज मतलब क्या. यू मे नॉट अंडरस्टैंड एवरीथिंग बिकॉज बहुत सारी चीजें ऐसी है ना जो आपको अभी पता नहीं है, बट आई विल ट्राई, थोड़ा थोड़ा मैं समझाऊंगा आपको कंपनीज. अच्छा यहाँ पे एक पॉइंट लिख लेना, नो स्पेसिफिक एक्ट. सोल प्रोप्राइटरशिप के लिए कोई एक्ट नहीं है, नो स्पेसिफिक एक्ट. There is no specific act to govern partnerships, to govern sole proprietorship. In partnership के लिए इंडिया में इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, अंग्रेजों का जमाने का है वो, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932. सो उस एक्ट में सब पार्टनरशिप के रिलेटेड लिखा है. इफ यू हैव एनी डाउट लाइक You can always refer that act and you will get all the answers. Act, जैसे vehicle act है, traffic rules वगैरह सबको वो manage करता है, बराबर ना. RTO registration वगैरह सब vehicle act के अंदर होता है, बराबर ना. Right to information act है, if you want to get any information आप RTO के अंदर apply कर सकते हो.
ऑन सिमिलर बेसिस लाइक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट आपने सुना होगा, बराबर ना, इनकम टैक्स एक्ट होता है, जीएसटी एज एक्ट है गुड्स एंड सर्विस टैक्स का इनडायरेक्ट टैक्स में, राइट, आपने सुना होगा। तो ऐसे पार्टनरशिप को रेगुलेट करने के लिए एक एक्ट है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932। देन कंपनीज, बेसिकली देयर आर टू टाइप्स ऑफ द कंपनीज, एक्चुअली देयर आर मेनी टाइप्स ऑफ द कंपनीज ऑन मेनी बेसिस, मैं उसमें से जो आपके लिए जरूरत है वो बोल रहा हूं। एक होती है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, एंड दूसरी होती है पब्लिक लिमिटेड कंपनीज। आप बिजनेस कंपनी बोल के भी स्टार्ट कर सकते हो, एक सोल प्रोप्राइटर बोल के करो, या पार्टनरशिप बोल के करो, या कंपनी बोल के करो, पब्लिक लिमिटेड कंपनीज। ठीक है, मिनिमम नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स। सोल प्रोप्राइटरशिप में जो सबसे कॉमन है इंडिया में, आप बहुत सारी दुकान देखो अकेला ओनर मिलेगा आपको, एक ही ओनर होता है इंडिया में, सबसे ज्यादा तो सोल प्रोप्राइटरशिप है, उससे कम थोड़े पार्टनरशिप रहेंगे और उससे कम कंपनीज रहेंगे। ट्राई टू अंडरस्टैंड। सो सोल प्रोप्राइटरशिप के ओनर को सोल प्रोप्राइटर बोला जाता है, पार्टनरशिप के ओनर को पार्टनर्स बोला जाता है, एंड कंपनी के ओनर्स होते हैं शेयर होल्डर्स। लाइक अनिल अंबानी इज अ शेयर होल्डर ऑफ रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ट्राई टू अंडरस्टैंड। रतन टाटा इज अ शेयर होल्डर ऑफ टाटा सन्स लिमिटेड या टाटा ग्रुप। ठीक है, सो ये समझ में आना चाहिए। सो दे आर कॉल्ड अस शेयर होल्डर्स, मिनिमम नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स या ओनर्स, एनी मैक्सिमम नंबर। कितने ओनर्स हो सकते हैं? ठीक है, आई विल ऑल्सो गिव द एग्जाम्पल्स, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स, बिकॉज कंपनीज नाम से पता चलता है वो कंपनी है नहीं। ठीक है, ध्यान देना। मिनिमम नंबर, अच्छा मिनिमम बोलने जाओ तो ओपीसी भी है, वन पर्सन कंपनी भी है। अच्छा, ओपीसी अलग से लिखो या अलग लिख दो? ठीक है चलो, पब्लिक लिमिटेड कंपनी में मिनिमम नंबर 7 होने चाहिए, मिनिमम नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स शुड बी 7। क्या लिखा? 7 शेयर होल्डर्स होने चाहिए मिनिमम, एंड मैक्सिमम नो लिमिट। यहां पे मैक्सिमम 200, मैक्सिमम 200, वन फॉर ओपीसी, वन पर्सन कंपनी। अभी रिसेंटली 2013 में कंपनीज एक्ट चेंज हो गया, 2013 में कंपनीज एक्ट चेंज हो गया, 1956 के बाद, 1956 के बाद फर्स्ट टाइम कंपनीज एक्ट पूरा चेंज हो गया, पूरा 2013 में। देखो इंडियन पार्टनरशिप 1932 से वैसे के वैसे, छोटे मोटे चेंजेस होते हैं छोटे मोटे, बट पूरा एक्ट जाके नया एक्ट नहीं आया। ठीक है, क्या बोल रहा, ध्यान देना। वैसे 1956 में कंपनीज एक्ट जो था वो 2013 में, आफ्टर आई पास्ड आउट एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट 2013 में चेंज हो गया, पुराना एक्ट डिलीट किया, राइट, और नया एक्ट लेके आ गए, एंड इन दैट दे केम विद द कंसेप्ट ऑफ ओपीसी, वन पर्सन कंपनीज। एक शेयर होल्डर की भी कंपनी हो सकती है, एक ओनर की सोल प्रोप्राइटरशिप होती थी,
नाउ दैट सोल प्रोप्राइटर एक ओनर कैन ऑल्सो फॉर्म, एक ही ओनर है बट मुझे कंपनी करनी है. आई एम सिंगल ओनर बट मुझे सोल प्रोप्राइटरशिप नहीं रखनी, मुझे कंपनी करनी है. स्टिल आई कैन क्रिएट ए कंपनी, वो ओपीसी बोलते हैं. अदरवाइज मिनिमम पर्सन आर टू, मिनिमम शेयर होल्डर्स आर टू. सो इन यूर प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज दो, जनरली हम बोलते हैं, आप किसी को भी पूछो वो बोलेंगे मिनिमम दो शेयर होल्डर्स होने चाहिए, मैक्सिमम 200 हो सकते. आपको, आप पांच लोग हो, यू आर फाइव फ्रेंड्स एंड यू वांट टू डू द बिजनेस. सोल प्रोप्राइटरशिप आपके लिए नहीं है बिकॉज एक ही बंदे के लिए, तो आप पार्टनरशिप बोल के कर सकते हो. फ्रेंड्स हो आप, सोल प्रोप्राइटरशिप आपके लिए नहीं बिकॉज एक ही बंदा करेगा. पार्टनरशिप कर सकते हो बिकॉज यू आर लेस देन 50. कैन यू डू एचयूएफ? आर यू ऑफ ए सेम फैमिली? नो. सो आप एचयूएफ के अंडर नहीं कर सकते, ठीक है. और दूसरा ऑप्शन है आपके पास कंपनी. आप इसको प्राइवेट कंपनी बोल के कर सकते हो और पब्लिक कंपनी बोल के भी कर सकते हो. बिकॉज नहीं, पब्लिक नहीं कर सकते, पब्लिक में 7 शेयर होल्डर चाहिए. सो पब्लिक नहीं कर सकते, आप 5 लोग हो. सो एक ही बिजनेस आप अलग ढंग से कर सकते हो. आप पार्टनरशिप बोल के भी कर सकते हो, कंपनी बोल के भी कर सकते हो, ठीक है. देन ध्यान देना, वन पर्सन कंपनी इज ए प्राइवेट कंपनी, एक ही बंदा रहता है, ठीक है. अब देखो रिलायंस जैसे कंपनी कितना बड़ा बिजनेस है, कितना कैपिटल लग रहा होगा, कितना पैसा लग रहा होगा. ये पैसा अकेला अंबानी तो नहीं दे सकता. आप बोलोगे सर अंबानी के पास क्या कम है, बट ही इज वन ऑफ द शेयर होल्डर, ही इज नॉट द ओनली शेयर होल्डर. वो अकेला ओनर नहीं है. ट्राई टू अंडरस्टैंड, इवन आई हैव सम शेयर्स ऑफ द रिलायंस, आई एम ऑल्सो द ओनर, बट मेरे पास 100-200 मे बी 10 शेयर्स हो सकते हैं, मे बी एक भी शेयर हो सकता है. आई कैन गो इन द शेयर मार्केट, राइट, शेयर मार्केट पे एक शेयर परचेस कर सकता हूँ, स्टिल आई एम द ओनर, आई एम ए सिंगल, आई हैव अ शेयर होल्डर हैविंग वन शेयर. सो कितने सारे रिलायंस के शेयर होल्डर्स रहेंगे, मिलियंस ऑफ द शेयर होल्डर्स, मिलियंस ऑफ द शेयर होल्डर्स. जम्मू से कश्मीर तक, जम्मू कश्मीर से नीचे, राइट, आपके कन्याकुमारी तक, जो भी इंडिया के आउट, इंडिया के बाहर भी उनके शेयर होल्डर्स रहेंगे. क्या बोल रहा हूं ध्यान देना. सो इफ यू हैव ओनली सिंगल शेयर, स्टिल यू आर ए ओनर ऑफ द कंपनी, बट आपका प्रोपोर्शनल ओनर, आप इतने सारे शेयर्स में आपके पास एक ही है, तो आपका परसेंटेज 0.0000 समथिंग रहेगा, राइट. बट अंबानी के पास 50% से ज्यादा शेयर होल्ड शेयर्स रहेंगे, 50% दे आर द मेजोरिटी शेयर होल्डर्स, ही इज अ मेजर ओनर, ठीक है. सो व्हाट आई वांट टू टेल यू, इफ यू वांट टू बिकम लाइक ए रिलायंस, अमेज़न, टाटास, बिरलास, ट्राई टू अंडरस्टैंड, अदानीज, इतना बड़ा बिजनेस करना है, यू रिक्वायर ह्यूज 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 कैपिटल. अभी कैपिटल के लिए यू मस्ट राइट हैव लार्ज नंबर ऑफ ओनर्स, शेयर होल्डर्स, एंड उसके लिए कंपनीज आर रियली गुड. उसमें भी पब्लिक लिमिटेड कंपनी, उसमें भी पब्लिक लिमिटेड कंपनी, बिकॉज प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में ओनली 200 ओनर्स हो सकते हैं, देयर विल बी 200 ओनर्स. पब्लिक लिमिटेड कंपनी में एनी वन कैन बिकम शेयर होल्डर, एनी वन कैन बिकम शेयर होल्डर, ठीक है. सो एनी वन कैन बिकम द शेयर होल्डर अगेन. सो एक सेकंड, जस्ट मुझे चार्जिंग को लगाने दो. सो धीरूभाई अंबानी अप्रोच टू द जनरल पब्लिक, बोले कम एंड इन्वेस्ट इन आर शेयर्स, परचेस आर शेयर्स, इन्वेस्ट इन रिलायंस, परचेस आर शेयर्स एंड गिव मनी टू द कंपनी, एंड ये सबसे पैसा लेके दे स्टार्टेड द बिजनेस. इतना बड़ा एम्पायर खड़ा किया. अगर इतनी बड़ी विजन है, उतना ज्यादा पैसा भी लगेगा, तो उसके लिए बेस्ट इज पब्लिक लिमिटेड कंपनीज, ठीक है. सिंपल, एक्चुअली क्या पब्लिक लिमिटेड हो सकती है, प्राइवेट लिमिटेड हो सकती है, उनमें रिस्ट्रिक्शंस है. दोनों के डिफरेंस के लिए एक रिस्ट्रिक्शंस है. वो रिस्ट्रिक्शंस अब भी नहीं समझ में आएंगे, बट एक सिंपल एग्जाम, एक सिंपल डिफरेंसेस देता हूं. जनरली जो पब्लिक लिमिटेड कंपनीज होते हैं, देयर नेम एंड्स विथ लिमिटेड. लाइक एग्जाम्पल लिख लेना, नेम एंड्स विथ
लिमिटेड, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, मारुति उद्योग लिमिटेड, टाटा मोटर्स लिमिटेड, टाटा सन्स लिमिटेड, एयरटेल इंडिया लिमिटेड, वोडाफोन आइडिया लिमिटेड, खाली उनके एंड होता है लिमिटेड से, एंड प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज नेम एंड्स विद प्राइवेट लिमिटेड. सपोज एकत्वम प्राइवेट लिमिटेड एग्जाम्पल दे रहा हूं, नहीं है बट मैं एग्जाम्पल, एकत्वम प्राइवेट लिमिटेड, सो उसका नाम प्राइवेट लिमिटेड से होगा. ठीक है, आपको कंपनीज, कंपनीज आर गवर्न बाय कंपनीज एक्ट, इनके लिए कंपनीज एक्ट है, कंपनीज एक्ट 2013, मैंने बोला 2013 में एक्ट चेंज हो गया, तो इस एक्ट के अंदर आपको कंपनी रजिस्टर करनी होती है. इस एक्ट के अंदर आपको आपके जो बिजनेस है ना कंपनी के नाम पे करने वाले हो वो रजिस्टर करनी होती है. या तो आप उसको प्राइवेट लिमिटेड बोल के कर सकते हो या पब्लिक लिमिटेड. प्राइवेट एंड पब्लिक में मेजर डिफरेंस क्या आता है, प्राइवेट मतलब आप जो शेयर होल्डर्स रहेंगे ना वो आपके एकदम क्लोज रिलेटिव या फ्रेंड सर्कल रहेगा. पब्लिक लिमिटेड में कोई भी शेयर होल्डर हो सकता है, कोई भी. अब एग्जाम्पल, आई एम ऑल्सो शेयर होल्डर ऑफ रिलायंस. Does Anil Ambani knows me? No. But still I am the owner. मेरे पास है उनके shares. समझ में आ रहा है? Suppose you purchase the shares, your parents may have the shares of the Reliance because it is really good stock, really good company. So they are also the owners. Anyone can become the shareholder of a public limited company. Private limited में वैसे होता नहीं. अगर आपको उनके shareholder होना है तो आपको उनकी permission लेनी पड़ती है. ठीक है, ऐसे पब्लिक लिमिटेड में नहीं. अभी इतना बहुत सारी चीजें नहीं समझेगी बट मैं आपको समझा रहा हूं जितना मेरे एंड से हो सकता है, बिकॉज मैक्सिमम थिंग धीरे धीरे समझ में आने लगती है. ठीक है, सो दूसरी बात, सबसे ह्यूज कैपिटल रेज करने की कैपेबिलिटी पब्लिक लिमिटेड कंपनी होती है. IRCTC पता है ना, IRCTC इंडियन रेलवे का, इट इज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी. ONGC पब्लिक लिमिटेड कंपनी, भेल पब्लिक लिमिटेड कंपनी, HUL पब्लिक लिमिटेड कंपनी, HUL हिंदुस्तान यूनिवर लिमिटेड, ये सब लक्स वगैरह मिलते हैं वो सब. ये आपका जो लक्स, जो भी कॉस्मेटिक्स वगैरह, पतंजलि, इट्स नॉट ए पब्लिक लिमिटेड कंपनी. ठीक है, उनके शेयर्स अवेलेबल नहीं है. क्या बोल रहा हूं ध्यान देना. व्हाट आई वांट टू टेल यू, सबसे ज्यादा कैपेबिलिटी पब्लिक लिमिटेड क्यों लोग कंपनीज करते हैं, उसका एक रीजन है. जब मैं लाइबिलिटी सिखाऊंगा ना, लाइबिलिटी टर्म, तब मैं वहां पे आ जाऊंगा. अब ऑब्वियसली डिस्कशन नहीं हुआ है, राइट? ये कंपनीज का इतनी नहीं, देयर आर मेनी थिंग्स वन शुड अंडरस्टैंड रिलेटेड टू कंपनीज, बट मैं खाली समझा रहा हूँ कि बिजनेस करने के तरीके. सोल प्रिपेयरशिप बोल के करो, पार्टनरशिप बोल के करो, कंपनीज बोल के करो. लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ partnerships and company. पार्टनरशिप के कुछ एडवांटेजेस है, एट द सेम टाइम उसके डिसएडवांटेजेस भी. हर चीज के एडवांटेज डिसएडवांटेज होते हैं. एवरी कॉइन हैज टू साइड्स. वैसे कंपनीज के कोई एडवांटेजेस है, एट द सेम टाइम डिसएडवांटेजेस भी है. तो क्या किया कि यार पार्टनरशिप में भी डिसएडवांटेजेस है, कंपनीज में भी डिसएडवांटेजेस है, तो एक नया बिजनेस फॉर्म स्टार्ट कर दिया जिसमें पार्टनरशिप के एडवांटेजेस एंड कंपनी के एडवांटेजेस ऐड करके एक नया बिजनेस का फॉर्म इंडिया में आ गया, जो है लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप. लिमिटेड लाइबिलिटी, मैंने बोला लाइबिलिटी वर्ड जब मैं सिखाऊंगा आपको, ऑब्वियसली आ जाएगा नेक्स्ट वीक में, हम लाइबिलिटी वगैरह सब सीखेंगे, तब मैं समझाऊंगा व्हाट एक्चुअली मीन बाय लिमिटेड लाइबिलिटी. सोल प्रोप्राइटरशिप खाली लिख के लेना, इनकी सोल प्रोप्राइटर लाइबिलिटी इज अनलिमिटेड. यहाँ पे अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है,
जब लाइबिलिटी वर्ड सिखाऊंगा तब यहां पे आ जाऊंगा, ठीक है। अनलिमिटेड लाइबिलिटी, पार्टनर्स में, पार्टनरशिप में भी अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है। यह सबसे डिसएडवांटेज होता है। मतलब क्या पता है, जस्ट जिनको समझ में आएगा उनके लिए, अगर आपने लोन वगैरह लिया है, सोल प्रोप्राइटरशिप ने लोन लिया है, पार्टनरशिप ने लोन लिया है, एंड अगर आप लोन रिपे नहीं करते तो आपके घर वगैरह सब लेके जाएंगे, समझा, आपको घर से निकाल देंगे, सब बैंक वाले ले लेंगे, उसको बोला जाता है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। आपने जो एक लोन का एग्जांपल दे रहा हूं, इससे बहुत सारी चीजें हो सकती है, उसको बोला जाता है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। आपके पर्सनल एसेट्स भी, पर्सनल प्रॉपर्टी भी बैंक वाले अटैच करेंगे, छोड़ेंगे नहीं आपको, उसको बोला जाता है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। कंपनी में लिमिटेड लाइबिलिटी होती है, कंपनी में लिमिटेड लाइबिलिटी होती है, इसलिए इसलिए जब किंगफिशर का प्रॉब्लम हुआ था तो भी राइट माल्या को हम कुछ नहीं कर पा रहे थे, उसके पर्सनल असेट को हाथ नहीं लगा, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी को हाथ नहीं लगा पाए हम, बिकॉज कंपनी को, कंपनी पे नहीं कर रही थी, यू कैन नॉट टच द ओनर। सोल प्रोप्राइटरशिप पे नहीं करती किसी का पैसा, या पार्टनरशिप किसी का पैसा पे नहीं करती, तो ओनर की पर्सनल प्रॉपर्टी ली जाएगी पेमेंट करने के लिए, बट कंपनी के केस में वैसे नहीं होता। सपोज रिलायंस डज नॉट पे, रिलायंस डज नॉट पे सम मनी, गवर्नमेंट को पे नहीं करती टैक्सेस, या उन्होंने लोन लिए बैंक से, रिटर्न नहीं करते पैसे, फ्रॉड करते, दे कैन नॉट टेक माय प्रॉपर्टी, आई एम ऑल्सो ओनर, आई एम ए शेयर होल्डर, दे कैन नॉट टेक माय प्रॉपर्टी, आई एम सेफ, ओनर इज अ सेफ इन कंपनी, एंड सोल प्रिपरेशन पार्टनरशिप में ओनर इज ऑलवेज अनसेफ, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी इज ऑल्सो एट स्टेक। बिजनेस के वजह से आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी स्टेक पे लगी होती है, कंपनी में वैसे होता नहीं। तो उन्होंने वही किया, बट कंपनी में डिसएडवांटेज है, रेगुलेटेड होती कंपनी, लॉ इतना स्ट्रिक्ट है कंपनीज के लिए, बहुत स्ट्रिक्ट है लॉ, दे आर वेरी स्ट्रिक्ट, हर चीज कंप्लाई करनी होती है। तो बिजनेस करने लगे, लॉ कंप्लाई करो या बिजनेस करो, यही समझ में नहीं आता। मैंने तो कंपनी क्यों की है, बिकॉज आई एम ए सेफ, माय लायबिलिटी विल बी लिमिटेड, मेरी पर्सनल एसेट को हाथ नहीं लगेगा, मेरी पर्सनल एसेट को हाथ नहीं लगेगा, समझ में आ रहा है। बट यार इसमें कंप्लायंस से जाता है, लॉ का रेगुलेशन बहुत स्ट्रिक्ट है, इसलिए पार्टनरशिप में रिस्क है अनलिमिटेड लायबिलिटी की, बट कंप्लायंस नहीं है, और कंपनी में बेनिफिट है लिमिटेड लायबिलिटी, बट डिसएडवांटेज है स्ट्रिक्ट कंप्लायंस। सो यहां से पार्टनरशिप से कम कंप्लायंस का बेनिफिट लिया, लेस कंप्लायंस, एंड कंपनी से लिमिटेड लायबिलिटी का बेनिफिट लेके एक नया बिजनेस स्टार्ट कर दिया। नया फॉर्म ऑफ द बिजनेस इज लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप नाम ही है, बिकॉज नॉर्मल पार्टनरशिप में लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, ऐसी पार्टनरशिप जिसमें लायबिलिटी लिमिटेड है उसको बोला जाता है LLP, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, ठीक है। कॉम्बिनेशन ऑफ पार्टनरशिप एंड कंपनीज, दोनों के अच्छे फीचर्स लेके कर दिया, ठीक है। सो अब जब मैं ये बोलता हूं, देखो मैं आपको दिखाऊंगा, एक सेकंड, लिमिटेड, अच्छा एक सेकंड, पब्लिक लिमिटेड कंपनीज इन इंडिया बहुत सारे हैं। आप देखोगे, आप बोलोगे ये सब आपको ऑलमोस्ट पता है। देखो भारत हेवी इलेक्ट्रिक्स लिमिटेड, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, देयर नेम एंड्स विथ लिमिटेड, कोल इंडिया लिमिटेड, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, NTPC लिमिटेड, ONGC मैंने बोला था आप लोगों को, पंजाब नेशनल बैंक लिमिटेड, ICICI बैंक लिमिटेड, HDFC बैंक लिमिटेड, दे आर ऑल पब्लिक लिमिटेड कंपनीज, कोटक महिंद्रा बैंक लिमिटेड, SBI, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया,
राइट, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड। एग्जाम्पल, ये गवर्नमेंट है, ये गवर्नमेंट के बैंक है, इसमें ओनर गवर्नमेंट है, मेजर ओनर गवर्नमेंट है, देन देखो ये आईटी कंपनीज के कुछ एग्जांपल्स है। माइक्रोलाइन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, ये प्राइवेट लिमिटेड है, देखा नाम क्या है, प्राइवेट लिमिटेड, इट्स ए प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, इसमें 200 से ज्यादा शेयर होल्डर नहीं हो सकते। देन नीचे देखो आईबीएम इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, आईबीएम है ना, आईबीएम आईटी कंपनी, इट इज अ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, राइट, साइबेज सॉफ्टवेयर प्राइवेट लिमिटेड, यार प्राइवेट यार इतने बड़े है, आप बोलोगे सो इतनी बड़ी है, फिर भी ये प्राइवेट लिमिटेड है, यस हो सकती है। देखते हैं लिस्ट ऑफ कंपनीज इन इंडिया, विकिपीडिया क्या बोलता है, राइट, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड इज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन इट इज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी, ओएनजीसी इज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी, भारत पेट्रोलियम इज अ पब्लिक लिमिटेड, ठीक है, उनके पूरे नाम होने चाहिए आगे। एक सेकंड, देखो यहां पे कोल इंडिया लिमिटेड दिखेगा आपको, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, राइट, हम रिलायंस बोलते हैं, हम रिलायंस लिमिटेड नहीं बोलते, हम खाली लिखते थे हम रिलायंस लिखते हैं, बट एक्चुअली इट इज रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ठीक है, कोई कोई के पूरे नाम में हम लेते हैं, राइट, जैसे हम एचयूएल बोलते हैं, हिंदुस्तान यूनिवर लिमिटेड, बराबर ना, इंफोसिस, ठीक है, आईटीसी, अगर आपको क्लियर देखना है ना तो आप यहां पे जाके, मैंने देखा था आपको, एक सेकंड ध्यान देना, लास्ट टू मिनट्स एंड देन वी विल एंड, आप इन्वेस्टिंग पे जाओ, investing.com, उस पे सब पब्लिक लिमिटेड कंपनीज रहेंगे, ठीक है, यहां पे टूल्स में आओ, चार्ट्स में आओ, लाइव चार्ट्स में आ जाओ, अभी दो मिनट में मार्केट खत्म होने को रहेगा, 3:30 को मार्केट खत्म होता है, ठीक है, आईपैड पे इतना अच्छा नहीं चलता वो, बट ठीक है, अभी मार्केट खत्म होने को रहेगा, यहाँ पे इतना अच्छा नहीं चलता, एक मिनट ध्यान देना, लास्ट टू मिनट बाकी है, कैंडल पे ध्यान देना, जिनको पता है उनको मैंने सिखाया है कोई चीजों को, जिनको नहीं समझ में आ रहा ध्यान देना, दिस इज 1 मिनट कैंडल, मार्केट बंद होने का, एक मिनट में मार्केट बंद होने वाला है, सो वी कैन होल्ड, एक मिनट में बंद होने वाला है, ये जो कैंडल है ना इसका टाइमिंग नीचे देखो 15.28, एक मिनट की कैंडल है, ट्रांजैक्शन दिखाते हैं, मैंने उस दिन दिखाया था आपको, यानी ये तो यूएस मार्केट का ये चलेगा, हम रिलायंस लेते हैं, वन मिनट कैंडल है, यहां पे जो ब्लू है ना, ब्लू लाइन दिख रही है इसे हॉरिजॉन्टल, दैट इज द करंट मार्केट प्राइस ऑफ द शेयर, उनका शेयर इतने में अभी ट्रेड हो रहा है मार्केट में, जस्ट ऑब्जर्व करो, देखो चेंज हो गई, ग्रीन हो गई, मतलब प्राइस अभी रेड हो गई, मतलब डिक्रीज हो रही है प्राइस, ओपनिंग से नीचे जा रही है एक मिनट में, और नीचे की गई, नीचे जाती तो ग्रेड होगी, ऊपर जाएगी तो ग्रीन होगी, 3:30 को मार्केट खत्म होता है,
शायद मार्केट खत्म हुआ होगा, 330 हुए, देखो आप यहाँ पे, अब ये चेंज नहीं होगा। देखो मैंने आपको समझाया था इधर ऊपर देखना चाहिए, ये ना यहाँ पे आईपैड पे दिखा नहीं सकता, क्लोज देखो ऊपर सी दिखेगा, ओ एच एल सी कितने पे क्लोज हुआ है, 2136.55 दिख रहा है, 2136.55, और यहाँ पे भी आपको दिखेगा 2136 ब्लू में। सो मार्केट क्लोज हुआ है आज इतने पे, कल इस पे ओपन होगा इसकी गारंटी नहीं, कल मैं बोलूंगा आप लोगों को, लिख के रखना कहाँ पे, तो रिलायंस क्लोज एट 2136.55 लिख के रहना, मैं कल दिखाऊंगा आपको, 2136.55 क्लोज एट 2136.55 पैसे, कल देखते हैं क्या होता है, अगर इसके ऊपर ओपन होता है या नीचे होता है देखेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे जो कंपनीज है ना, आईपैड पे इतना अच्छे नहीं दिखता रहे वो, ये वेबसाइट्स आईपैड के लिए बनी नहीं है, देखो यहाँ पे आईटीसी, यहाँ पे जो जो कंपनीज दिखेंगे ना वो सब लिस्टेड रहेगी, कोल एवरी कंपनी, ये वॉच लिस्ट है, मेरी वॉच लिस्ट है। सो फिलहाल इतना समझ लेना कि व्हाट डू यू मीन बाय प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज, व्हाट इज पब्लिक लिमिटेड कंपनीज, इट्स योर चॉइस वेदर टू ओपन ए प्राइवेट लिमिटेड कंपनी और पब्लिक लिमिटेड कंपनी, कॉस्ट भी ज्यादा लगती है, या सोल प्रोप्राइटरशिप सबसे सस्ता बिजनेस है, कोई भी आके कर सकता है, कोई भी। आज आपको लगता है आपको बिजनेस स्टार्ट करना है, आप अकेले हो, आप सोल प्रोप्राइटरशिप स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, सोल प्रोप्राइटरशिप स्टार्ट करो, कोई कुछ नहीं बोलेगा, उसकी कोई कंप्लायंस नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। पार्टनरशिप में करना है तो ऑब्वियसली आपको महाराष्ट्र में करना है तो रजिस्ट्रेशन वगैरह कंपलसरी है, आउटसाइड महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं है, बट महाराष्ट्र में करना है तो महाराष्ट्र में पार्टनरशिप का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है। अब दो दोस्त और बोलते हैं हम बिजनेस करेंगे पार्टनरशिप में, तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, महाराष्ट्र में पार्टनरशिप का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, बाहर नहीं। कंपनी करनी तो आपको इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 के अंडर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, बहुत कॉम्प्लिकेटेड। लिमिटेड लाइब्रेरी पार्टनरशिप इज गवर्न बाय एलएलपी एक्ट 2008, इसके लिए एक्ट है 2008, लिख लेना, लिमिटेड लाइबिलिटी एक्ट। और यू विल लर्न ऑल दिस एक्ट्स, हर एक्ट अपने सिलेबस में, कोई सीए सिलेबस में, बाकी ये जो बिजनेस हम 11th में सोल प्रोप्राइटरशिप सीखते हैं, 12th में पार्टनरशिप एंड कंपनी सीखते हैं, 11th में हम सोल प्रोप्राइटरशिप की अकाउंटिंग सीखते हैं, पार्टनरशिप की अकाउंटिंग एंड कंपनी की अकाउंटिंग हम 12th में सीखते हैं, तो ऑब्वियसली हमें आने वाला है, ऐसे नहीं कि नहीं आने वाला है, मैं बिजनेस कैसे कर सकते हो ये समझा रहा हूं, ठीक है। सो ऑन दिस नोट आई विल एंड टुडेज लेक्चर, कोई डाउट से तो आपके रख लेना, कल पूछ लेना, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, थैंक यू।